ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये निर्माण स्थल से मलबा और सामान तेजी से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है। ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये गहरी खुदाई करने के साथ साथ चट्टानों को तोड़ने में भी काम आती है। ये देखो बच्चों, फोकलिफ्ट। फोकलिफ्ट को हिंदी में फोकलिफ्ट कहते हैं। ये गोदाम और फैक्ट्री में भारी सामान को ऊपर नीचे रखने में इस्तेमाल होती है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को चिकना और मजबूत बनाने के लिए दबाव डालता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। ये ऊंची इमारतों तक गीला कंक्रीट पहुंचाने में मदद करता है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये भारी मिट्टी, पत्थर और मलबा धकेलने के लिए बनाया जाता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये ढेर सारी मिट्टी या रेत उठाकर ट्रकों में भरता है। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान को हवा में उठाकर सही जगह पर रखती है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये एक ही मशीन से खुदाई और लोडिंग दोनों काम करती है। बैकहो लोडर सेंटर फ्रेम में स्टिल पोजीशन में खड़ा है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये कंक्रीट को बराबर मिलाकर मजबूत मिश्रण तैयार करता है। ये देखो बच्चों, ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर मशीन कहते हैं। ये सड़क की सतह को सीधा और समतल बनाती है। ये देखो बच्चों, जेसीबी। जेसीबी को हिंदी में जेसीबी मशीन कहते हैं। ये खुदाई, तोड़फोड़ और उठाने जैसे कई काम कर सकती है। ये देखो बच्चों, कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। ये मिट्टी और सड़क की परत को कसकर दबाता है। ये देखो बच्चों, पेवर मशीन। पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। ये सड़क पर डामर को बराबर फैलाने का काम करती है। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंचाई तक सामान पहुंचाने में सक्षम होती है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में छोटी लोडर मशीन कहते हैं। ये कम जगह में घूमकर तेजी से काम करने के लिए जानी जाती है। ये देखो बच्चों, एस्फॉल्ट मिक्सर। एस्फॉल्ट मिक्सर को हिंदी में डामर मिक्सर कहते हैं। ये सड़क निर्माण के लिए गर्म डामर तैयार करता है। ये देखो बच्चों, ट्रेंच डिगर। ट्रेंच डिगर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये पाइपलाइन और केबल बिछाने के लिए पतली खाई बनाती है। ये देखो बच्चों, मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये पहियों पर चलती है और अलग अलग जगहों पर भारी सामान उठाने में काम आती है। ये देखो बच्चों, बैचिंग प्लांट। बैचिंग प्लांट को हिंदी में बैचिंग प्लांट कहते हैं। ये बड़े स्तर पर कंक्रीट तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों, आज आपने 20 अलग अलग निर्माण मशीनों को पहचाना। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।